नमस्कार दोस्तों। आपने कई बार आसमान में कड़कती हुई बिजली तो देखी ही होगी, पर क्या आपने कभी सोचा कि ये बिजली आखिर बनती कैसे है? इस बिजली की चपेट में आकर कई बार तो पेड़ों में भी आग लग जाती है। अगर कोई इंसान भी इसकी चपेट में आ जाए तो वो भी अपनी जान से हाथ धो सकता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि ये लाइट आखिर बनती कैसे है। आप लोग ये तो जानते ही होंगे कि आसमान में उड़ रहे बादल दरअसल भाप से बने होते हैं और इस भाप में नमी होती है और ये नमी बादलों में छोटे छोटे वाटर ड्रॉप्स और बर्फ के छोटे छोटे क्रिस्टल्स के रूप में होती है। जब हवा और इन कणों के बीच में फ्रिक्शन होता है तो एक इलेक्ट्रिक चार्ज उत्पन्न होता है। इस फ्रिक्शन की वजह से कुछ कण नेगेटिवली चार्ज होते हैं और कुछ कण पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। पॉजिटिव चार्ज लाइट वेट होने के कारण बादल के अपर सरफेस में होते हैं और नेगेटिव चार्ज हैवी वेट होने के कारण बादल के लोअर सरफेस में होते हैं। इन नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज के बीच में अट्रैक्शन होने के कारण ही लाइटनिंग की फॉर्मेशन होती है। अब यहाँ पर यह बात भी ध्यान देने वाली है कि लाइट हमें पहले दिखाई देती है लेकिन सुनाई बाद में देती है, और वो सिर्फ इसलिए क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट हमेशा साउंड ऑफ स्पीड से तेज होती है। चलिए अब बात करते हैं कि आसमान की लाइट ज़मीन पर कैसे गिरती है। दरअसल क्लाउड के लोअर सरफेस पर एक्यूमुलेट हुआ नेगेटिव चार्ज अर्थ के अपर सरफेस के पॉजिटिव चार्ज को अट्रैक्ट करता है और उसी वजह से क्लाउड और अर्थ के बीच में लाइटनिंग की फॉर्मेशन होती है। दोस्तों, इस लाइटनिंग का टेम्परेचर करीब 27,000 डिग्री सेल्सियस होता है, जो सन के सरफेस टेम्परेचर से 6 टाइम्स ज़्यादा होता है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।